दोस्तों यहाँ पर एक जादुई दीवार होता है और जो इस दीवार पर अंडे से मारता है उसे एक लड़की मिल जाता है और तभी ये लड़का अंडे को लेकर इस दीवार के पास जाता है और अंडे को दीवार पर मारता है तो इसे सच में एक लड़की मिल जाता है, जिसे देखकर ये लड़का बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है। और उसके बाद ये दूसरा लड़का भी अंडे को लेकर जाता है और दीवार के ऊपर मारता है तो इसे भी लड़की मिल जाता है, जिसे देखकर ये लड़का भी बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है। और उसके बाद इस लड़के की बारी आता है और ये लड़का अंडे को लेकर इस दीवार के पास जाता है और अंडे को दीवार पर मारता है, लेकिन तभी आगे इस दीवार में से कुछ ऐसा निकलता है जिसे देखने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और लास्ट में दीवार से एक लड़का निकलता है जिसे देखकर ये लड़का शॉक हो जाता है।